Hello and welcome back to Smart India Hackathon series, and you are listening to Crisp Talks with Dipali. So most of the students have been asking me this question that how to win Smart India Hackathon. So in this video, I am going to discuss about the very first criteria that contributes to the success of Smart India Hackathon. Yes, you guessed it right. It's the team formation and the teamwork. So let me tell you guys, there's no one such single factor that leads to the winning. However, there are multiple factors, and in the upcoming video I am going to reveal one by one each of these factors. So let's get started with the very first factor, that is the team formation and the teamwork. Now as the deadline has been extended, I want to just let you know that when we start with working of the idea, you'll realize that the most important criteria is forming a diverse team. Now when I say that, what is the diverse team? You all are aware that hackathon consists of 6 members and 1 mentor. 1 is a team leader and 5 team members. So the most important criteria here is that when you're forming a team, you must see that the first criteria, that every one of you who is a part of the team has a common goal and shares a common vision. Okay, so let me tell you, iska matlab kya hai? Iska matlab ye hai ki na, aap jab hackathon mein participate kar rahe ho, to basically aapka personal agenda aur aapke team ka agenda ek hi hona chahiye, and that is doing your best. Now why I am saying that, because jeetna ye ek agenda bahut acha hai, but if you, each one of them does their very best, obviously the team will win. So therefore I am saying that agar everyone thinks that I have to give my best, so then you eventually become a part of the best team and the best team gets selected. Now what do I mean by saying that forming a diverse team? See, yahan pe na diverse team का मतलब है, जब आप हैकेथॉन का टीम बना रहे हो तो आई हैव रिटन हियर समथिंग. सी, देयर इज गोइंग टू बी, आपको टीम मेंबर्स जो है इस तरीके से उसको सिलेक्ट करने हैं, जो भी टीम लीडर हो या फिर जो भी मेंबर्स हो उनमें बेसिकली कुछ क्वालिटीज होनी चाहिए. तो व्हाट आई मीन बाय दोज क्वालिटीज और दोज स्किल सेट इज दैट यू मस्ट सी दैट देयर इज अ स्टूडेंट, अ मेंबर हु इज एटलीस्ट गुड in something. Now what is this good in something? See, everyone, you don't expect everyone to be good in everything. Wo possible nahi hai, right? Because the ones who are participating in Smart India Hackathon for the first time, unke liye ye learning experience hai. But basic cheeze to aapko pata honi chahiye, theek hai? To first important cheez kya hai ki aapke team mein ek aisa पर्सन होना चाहिए, एक मेंबर होना चाहिए जो काफ़ी अच्छा हो प्रेजेंटेशन स्किल्स में और जो पूरी जिम्मेदारी ले सकता है अपने आइडिया को, अपने प्रेजेंटेशन को प्रेजेंट करने के लिए. ठीक है, एक बंदा ऐसे होना चाहिए जिसका ग्राफिक्स डिजाइनिंग काफ़ी अच्छा हो. यू कैन सी यूआई यूएक्स और द ग्राफिक डिजाइनर, जो भी आपका सिस्टम है उसका ग्राफिक्स उस स्टूडेंट ने, उसको वो एलिमेंट्स, उसको वो पिक्चर्स, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो टोटली उसने क्रिएट किए होंगे. ठीक है, सबसे इम्पॉर्टेंट और एक मेंबर होगा जो होगा सिस्टम आर्किटेक्ट या फिर सिस्टम डिजाइनर. ना ये क्या होता है कि जिसके दिमाग में, सी एवरी वन इज अ टीम मेंबर, बट कोई तो एक होगा ना जिसको ऐसे लगता होगा कि इस तरीके का सिस्टम का फ्लो होगा, ये ऐसे करेगा. मीन्स जिसके दिमाग में वो सिस्टम का आइडिया क्लियर है, आई वुड से दैट वुड बी द सिस्टम आर्किटेक्ट, सिस्टम डिजाइनर. आप ऐसा क्यों? सी, बिकॉज उसके दिमाग में कुछ तो क्लियरिटी है सिस्टम को लेके, प्रॉब्लम स्टेटमेंट को लेके. तो बेसिकली दैट गाय वुड टेक द लीड एज अ सिस्टम आर्किटेक्ट और सिस्टम डिजाइनर. तो उसके हिसाब से ना, द ग्राफिक्स का जो मेंबर है, ही शुड गो फॉर डिजाइनिंग ऑफ द ग्राफिक्स, नेविगेटिंग द फ्लो. उसके बाद डेवलपर स्लैश प्रोग्रामर, एक पर्सन, आप एक या दो पर्सन आई वुड रादर से, वो बहुत अच्छे होने चाहिए अपने डेवलपिंग स्किल्स में, प्रोग्रामिंग स्किल्स में, अलॉन्ग विथ फ्रंट एंड एंड बैक एंड. सी, मैं ग्राफिक्स डिजाइन को अलग से कंसिडर कर रही हूँ और फ्रंट एंड को अलग से कर रही हूँ, बिकॉज ग्राफिक्स डिजाइन, व्हेन आई एम सेइंग दैट, इट मीन्स द ब्यूटिफिकेशन. ओके, इट्स नॉट द फ्रंट एंड एक्चुअली, आई वॉन्ट टू से द मेकअप पार्ट ऑफ द सिस्टम. ओके, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, इज कंटेंट राइटर और कंटेंट क्रिएटर. जो भी आपका
ऐप होगा उसमें रियल टाइम इंफॉर्मेशन होगी, राइट? तो कोई भी डमी डेटा नहीं जाना चाहिए आपके सिस्टम में या फिर प्रपोज सॉल्यूशन में, या फिर अभी भी आप पीपीटीज वगैरह बना रहे हो, राइट, डिस्क्रिप्शन लिख रहे हो, तो देयर हैज टू बी वन पर्सन दैट हु इज टेकिंग केयर ऑफ ऑल दीज डॉक्यूमेंटेशन एंड इज गुड विथ इंग्लिश, हैज अ गुड हैंड ओवर एक्सप्लेनिंग द थिंग्स वेरी ईजिली एंड फ्लुएंटली. सो बेसिकली द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया आई थिंक नाउ इज एक्चुअली द टीम फॉर्मेशन एंड द डाइवर्स टीम फॉर्मेशन. ओके, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, लाइक द टीम लीडर, द फाइव टीम मेंबर्स, एंड येस आई विल ऑल्सो मेक अ सेपरेट वीडियो ऑन मेंटर. ओके, सो नाउ आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड व्हेन आई से दैट टीम मेंबर्स का मतलब है एवरी वन इन द टीम इज हैविंग सम रोल. ओके, द प्रेजेंटर रोल, द डिजाइनर रोल, द प्रोग्रामर रोल, द कॉन्टेंट क्रिएटर रोल, ओके, यू आई यू एक्स, एंड देन द डेटाबेस कनेक्टिविटी. नाउ सी, after having a diverse team, the second most important thing is equal participation and equal recognition. जो भी टीम के मेंबर्स है ना, उसमें सबका एक कॉमन चीज होना चाहिए कि वो इक्वली पार्टिसिपेट कर रहे, और पार्टिसिपेट मीन्स इक्वली कंट्रीब्यूट कर रहे. सी, बहुत बार ऐसे होता है ना कि मैंने हैकेथॉन में लिया है बिकॉज मेरे फ्रेंड ने लिया है, या फिर मुझे एक मेंबर कम पड़ रहा था इसीलिए मैंने इसको ऐड किया. तो एंड में जाके क्या होता है पता है क्या, उस बंदे का या फिर उस बंदी का कॉन्ट्रीब्यूशन उतना नहीं रहता है, ठीक है? तो फिर तब जाके एक कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट होते हैं. तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ना, जो भी टीम मेंबर्स है वो डिसाइड करे, एक कॉमन पॉलिसी रखे कि यस एवरीबॉडी, बिकॉज सी आप आपके एकेडमिक्स का, आपके सेमेस्टर का काफ़ी इम्पॉर्टेंट टाइम स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन को देने वाले, इसीलिए एवरीबॉडी मेक श्योर दैट यू गेट इन्वॉल्व्ड इन इट, यू हैव इक्वल पार्टिसिपेशन एंड इक्वल रिकग्निशन. द रीज़न इज एन्श्योर दैट इक्वल पार्टिसिपेशन एंड रिकग्निशन एक्नॉलेज ईच टीम मेंबर्स कॉन्ट्रीब्यूशन फोस्टरिंग अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग एंड मोटिवेशन. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, टीम लीडर को ये खास ध्यान रखना है कि हर एक टीम मेंबर का ना आप कॉन्फिडेंस बूस्ट करो, उसका कंट्रीब्यूशन को एक्नॉलेज करो, भले वो कितना छोटा है बड़ा है, कंट्रीब्यूशन कंट्रीब्यूशन होता है. देखो, मैंने फ्रंट एंड किया, मैंने बैक एंड किया, मैं इस पे काम कर रहा हूँ उस पे, सी जो भी काम अपनी अपनी स्किल सेट से होगा ना, और जो कंट्रीब्यूट कर रहा होगा उसका अलग ही लेवल होगा. तो डोंट स्टार्ट कंपेयरिंग व्हाट इज बीन कंट्रीब्यूटेड, रादर यू हैव टू एंश्योर दैट. इस वीडियो का पूरा रीजन ही यही है ना कि टीम फॉर्मेशन होने के बाद आपको सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज जो है वो ध्यान रखनी की टीम वर्क. ओके, सो नाउ मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट पार्ट. सी, द टीम लीडर और द एंटायर टीम हैज टू सिट टूगेदर अलॉन्ग विद द मेंटर एंड फर्स्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कि जो भी हमने टीम मेंबर्स बनाई है. अब सब स्टूडेंट्स को ऐसे लग रहा होगा कि शैल आई चेंज द टीम, नो मेरे पास और दिन है, नो देर इज नो नीड टू चेंज द टीम, बट एटलीस्ट ना आपके टीम में से यू ट्राई टू फाइंड आउट, ये ऐसा टेबल बनाओ रोल्स responsibilities and specialities की, assume करो A, B, C, D, E person है, ठीक है, उसकी speciality क्या है, उसका inclination क्या है, क्योंकि देखो अगर आपको पता नहीं है उसको आता क्या है, ठीक है, और आप उसको काम दे रहे हो graphics design का, आप उसको काम दे रहे हो database का, आप उसको काम दे रहे हो PPT बनाने का, और उसको आता ही नहीं हो, तो basically you are wasting your time. इसीलिए एक analysis of strengths and weaknesses is a must. All the team members should sit together and do a brainstorming and a discussion to let each one of you know what skills you have, what programming skill sets you have, what design skills you have, and then you write it over here. Now, based on your specialities, the team leader make sure you assign them the responsibilities. ठीक है? उसके बाद responsibilities assign करने के बाद you make sure that you give them a role. Okay? Like graphics designer हो, responsibilities 1, 2, 3, 4. Okay? अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप ऐसे ही ऑफ हैंड मत असाइन करो, ये असाइन करते वक्त ये देखो कि उसको वो स्पेशलिटी है या नहीं, या अगर उसकी स्पेशलिटी भी नहीं है बट मेक श्योर एटलीस्ट उसको उसका इंटरेस्ट हो, ठीक है? सो दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ऑफ
the team formation. The first is the diverse team formation, and second is you have a mapping of roles, responsibilities and specialties. Like, without this, I would suggest everyone very humbly don't proceed ahead. You should have a clear understanding of what your role is, what your responsibility is, and this role and responsibility should be assigned understanding your specialties, I mean the strengths over here. Okay, now once the team formation, the roles and responsibilities are clear, now we move to the next part of the video, is how to have that teamwork, how to have that collaboration amongst you all. Now the first step is na, have clear communication. अब clear communication का मतलब क्या है कि देखो यहाँ पे ना, जब आप team में काम कर रहे होगे, maybe you may be from different years of engineering, you may be from different classes. तो basically ensure that effective collaboration starts with ensuring that everyone on the team understands their roles, goals and stays updated on the project progress. Now, बहुत सारी ऐसे तो नहीं है कि आपको SIH कर रहे हैं तो छुट्टी मिलेगी lectures से, आपके exams से छुट्टी मिलेगी. No, आपको सारी चीज़ें संभाल के SIH में participate करना है. तो basically ना, clear communication, मुझे ये पता नहीं, मुझे किसी ने बताया नहीं. No, don't do this. Be updated, be with everyone. और team leader, make sure that you have created a WhatsApp group or you have created a group on Teams where or you are sharing, okay, a simple Excel sheet, ठीक है, जहाँ पे सबसे important, सबसे easy तरीका है Excel sheet. Excel sheet बनाओ, उसमें आप roles ले लो और आपके goals दे दो वो students को, और उसके बाद आपके project का progress, ठीक है. तो clear communication is the first step. Now how you go for it, तो project के बारे में clear communication के लिए आप ऐसे management tools भी use कर सकते हो. Trello एक example है, Asana है. अगर ये दोनों भी नहीं तो सबसे simple है Excel sheet, ठीक है. When I was doing my project, we just relied on Excel sheet. Excel sheet में हमने roles and responsibilities बहुत clearly mention की थी, और सबसे important चीज़ है ना, हमने एक diary maintain की थी. एक student को हमने उसका रोल दिया था कि जो भी दिन के अपडेट्स होंगे वो आप उस डायरी में लिखते जाओगे, ठीक है. उसके बाद सेकेंड थिंग है, जैसे कि ना, शेयर्ड डॉक्यूमेंट और अ प्लेटफॉर्म, जैसे कि आप आसना यूज कर सकते हो, एक्सेल यूज कर सकते हो रियल टाइम अपडेट्स एंड डिस्कशन के लिए. थर्ड चीज ये है ना, एस्टैब्लिश क्लियर चैनल फॉर कम्युनिकेशन. जैसे कि आप अलग अलग ईयर्स में होंगे, मेक श्योर दैट यू मीट, ओके, मीट एंड एक जूम मीटिंग या फिर गूगल मीट, मेक इट अ पॉइंट टू हैव इट डेली एंड अपडेट द स्टेटस. सी, कम्युनिकेशन गैप नहीं होना चाहिए, सब एक ही पेज पे होने चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है. उसके बाद सेकेंड टिप इज डेलीगेशन ऑफ द टास्क. ना ऐसे होता है ना कि कुछ कुछ स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा आता है प्रोग्रामिंग, किसी को कुछ नहीं होता है, तो ऐसे रहता है ना कि मैं ही सब कर लूँगा, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा. नो, सी, यू कैन नॉट डू अलोन एवरीथिंग. इवन इफ यू नो, इट्स गोइंग टू बी अ टीम वर्क, यू रिक्वायर सिक्स पीपल प्लस द मेंटर. सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ओवर हियर इज द वन हु इज लीडिंग द टीम, सी दैट देर इज एन अप्रोप्रिएट डेलीगेशन ऑफ द टास्क. नाउ हाउ डू यू गो फॉर द डेलीगेशन ऑफ द टास्क, इज बाय कंडक्टिंग अ स्किल असेसमेंट विद इन द टीम टू आइडेंटिफाई इंडिविजुअल स्ट्रेंथ्स. ठीक है, समझ लो कि उसका कौन सा प्रोग्रामिंग स्ट्रांग है, उसका डेटाबेस स्ट्रांग है, उसका बैकएंड स्ट्रांग है, उसका लॉजिक स्ट्रांग है, क्या स्ट्रांग है, वो एक आइडेंटिफाई कर लो. उसके हिसाब से यू डेलीगेट द टास्क बेस्ड ऑन टीम मेंबर्स स्किल्स एंड इंटरेस्ट एंड एंश्योर अ बैलेंस ऑफ वर्कलोड अमंग टीम मेंबर्स टू अवॉइड बर्नआउट. ना ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि सबके पास काम हो. ऐसा कोई भी बंदा नहीं हो ना जो बस ऐसे आ रहा है, टीम में है, पैसिव मेंबर, उसको चल रहा है, हमने लिया है बस. नो, ऐसे नहीं होना चाहिए. इन ऑर्डर टू मैक्सिमाइज एफिशिएंसी, इट्स इम्पॉर्टेंट टू असाइन रिस्पॉन्सिबिलिटीज बेस्ड ऑन ईच टीम मेंबर्स स्ट्रेंथ्स एंड एक्सपर्टाइज. सी, ऐसा नहीं होना चाहिए ना किसी को आपने काम नहीं दिया या फिर कोई कर नहीं रहा है. तो बेसिकली टीम लीडर और टीम मेंबर को ये ध्यान रखना ना कि आप डेलीगेशन ऑफ टास्क इक्वली हो गया और सबके पास कुछ काम है करने के लिए, ठीक है. उसके बाद जो थर्ड टिप है वो है रेगुलर चेक इन. अब रेगुलर चेक इन का मतलब क्या है ना, सी, अभी ये
एक्टिविटी स्टार्ट होगी सितंबर से, सितंबर अक्टूबर नवंबर, मे बी अगर डेट एक्सटेंड हो गई तो दिसंबर तक ये चलेगा। तो आप दिन भर तो इस SIH में नहीं रह सकते ना, आपको प्लेसमेंट्स होगा, आपके ISCs होंगे या फिर अदर चीज़ें भी होंगी। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है ना, आप एक कंसिस्टेंट शेड्यूल रखो, चेक इन मीटिंग्स रखो टू मेंटेन अ सेंस ऑफ स्ट्रक्चर। ओके, तो बेसिकली आपको ये देखना है ना, आपने एक बार काम अलॉट किया सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का, तो आपको ये देखना है ना कि काम हो रहा है ना, ठीक है। बिकॉज सब छोड़ के आप यही तो नहीं एक अकेली चीज कर सकते, ठीक है। एनकरेज ओपन एंड ऑनेस्ट कम्युनिकेशन ड्यूरिंग दीज मीटिंग्स टू एड्रेस एनी इश्यूज, लाइक जो भी अभी, जैसे कि अभी सब आइडिया सबमिशन तक आप रेगुलरली मीटिंग्स ले सकते हैं, बट जब एक बार आइडिया सबमिशन हो जाएगा, जो आपका डेवलपमेंट प्रोसेस स्टार्ट होगा, तो उसके लिए आप एक शेड्यूल बनाएं, और शेड्यूल में ये हर एक को अपनी टारगेट्स दें, ठीक है। और ये रेगुलर चेक-इन्स को बेसिकली एज एन अपॉर्चुनिटी ले लो टू सेलिब्रेट स्मॉल विक्ट्रीज एंड माइलस्टोन्स। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है ना कि प्रोग्रेस जो है और आपके जो अचीवमेंट्स है उसको आपको सेलिब्रेट भी करना है। एंड अगर आपका कुछ आगे पीछे हो गया है ना, तो बेसिकली मेक श्योर कि आप रीडिफाइन करो प्लान और एडजस्ट ऑल योर थिंग्स एज पर वॉट इज रिमेनिंग एंड वॉट हैज टू बी डन। नाउ यहाँ पे मैंने एक दिखाया टाइमलाइन कि अभी तो वीक 10, अभी वीक 1 है, 10 अक्टूबर तक डेडलाइन है। उसके बाद ना आपका टारगेट वीक-वाइज डिसाइडेड हो जाना चाहिए। सी इफ यू फेल टू प्लान, यू प्लान टू फेल। ये सबसे इंपॉर्टेंट सीक्रेट है और ये टीम को ही करना है, ठीक है। तो वीक 1, वीक 2, आपका टारगेट क्या है, आपका अल्टरनेटिव क्या है, इस सब चीज़ों का टाइमलाइन आपके पास होना चाहिए। मेरे एक वीडियो में मैंने पूरा शेड्यूल दिया है स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन का, तो आप देख लो, उसके हिसाब से आप डेडलाइन बना लो और आपका डेवलपमेंट का टाइम फ्रेम जो है वो डिसाइड कर लो, ठीक है। फोर्थ जो टिप है, नाउ देखो आपने काम स्टार्ट किया है, आप काम जब होगा, हर एक के अपने अपने ओपिनियंस होंगे, ठीक है। इट्स गोइंग टू बी अ 6 मेंबर टीम प्लस द मेंटर। नाउ व्हाइल यू आर डूइंग दिस ना, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन। नाउ व्हाई आई एम टॉकिंग अबाउट दिस, सी बहुत बार ऐसे होता है ना कि झगड़े हो जाते हैं। ओके, कॉन्फ्लिक्ट इज वेरी सोफेस्टिकेटेड वर्ड, बट एक्चुअली यू स्टार्ट फाइटिंग। ओके, यू स्टार्ट फाइटिंग, यू वेस्ट एनर्जी ऑन डिस्कशंस व्हिच आर रियली नॉट needed. See, when you participate in hackathon, you have to understand that it's a part of academic which you are giving a lot of time to. And here, your focus has to be on doing something great and not wasting time. तो मुझे ये कहना है ना कि conflicts are natural. ठीक, कॉन्फ्लिक्ट्स होना, डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस होना, ये ऑब्वियस है, ये नेचुरल है, बट सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है ना, इट्स इम्पॉर्टेंट टू एड्रेस देम ओपनली एंड वर्क टूगेदर टू फाइंड कंस्ट्रक्टिव सोल्यूशन। नाउ कंस्ट्रक्टिव सोल्यूशन क्या, कि एक चीज पे अड़े नहीं रहना है। अगर ऑप्शंस है तो बेसिकली ना, अगर किसी को लगता है कि वो तरीका राइट है, तो और कोई बोल रहा है कि नहीं वो उस तरीके से नहीं करना है, तो जस्ट बिकॉज आपका ईगो सेटिस्फाई करना है, उसी उसके लिए उस चीज पे मत अड़े रहो, ठीक है। बेसिकली ये देखो कि टीम के लिए, प्रॉब्लम स्टेटमेंट के लिए क्या अच्छा है, और ऐसे ही कॉन्फ्लिक्ट्स को मत बढ़ाओ। सो बेसिकली ना, आप जब टीम में काम कर रहे हो ना, तो मेक श्योर ना यू आर क्रिएटिंग अ सेफ एंड अ नॉन जजमेंटल स्पेस फॉर द टीम मेंबर्स टू एक्सप्रेस देयर कंसर्न। अब यहाँ पे नॉन जजमेंटल का मतलब क्या है ना, यहाँ पे नॉन जजमेंटल इज बेसिकली कि तुमने ऐसा किया, तुझे आता ही नहीं है, मैंने कितना अच्छा किया। डोंट डू दैट, डोंट डू दैट गाइज, रियली डोंट डू दैट। सी डोंट जज समवन्स कैपेसिटी। एवरी वन यहाँ पे स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन में पार्टिसिपेट, कोई फर्स्ट टाइम कर रहा होगा, कोई सेकेंड टाइम कर रहा होगा, कोई थर्ड टाइम कर रहा होगा, ओके, एवरी वन्स जर्नी इज यूनिक। यूज एक्टिव लिसनिंग स्टाइल्स टू अंडरस्टैंड द रूट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एंड क्यों कॉन्फ्लिक्ट है, उसका सल्यूशन किस तरीके से निकाल सकते, ये जान लो। ये जानना बहुत ज़रूरी है, कॉन्फ्लिक्ट्स को बढ़ाना इम्पॉर्टेंट नहीं है। गाइज मैंने बहुत देखा है कि स्टूडेंट्स के झगड़े एंड तक ख़त्म नहीं होते, और देन दैट
then that is not limited only till the conflicts. And when this Smart India Hackathon ends na, it gets more aggravated. Ya fir koi bhi project ho ya koi bhi conflict agar theek se resolve nahi hua na, it creates long lasting scars. Okay, bahut ऐसे वूंड्स दे देता है ये. तो बेसिकली ना हमें याद रखना है कि हम एक कंपटीशन में है, हमें यहाँ पे हमारा कॉम्पिटिटिव स्पिरिट दिखाना है, हमें टीम के साथ टीम स्किल्स दिखाने हैं. और जब आप इंडस्ट्री में जाओगे बेसिकली यही होता है ना, आप आपको नहीं पता होता आप किसके साथ काम कर रहे हो, तो मेन जो मैनेजर होता है वो यही देखता है कि आपके कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन स्किल्स कितने अच्छे. तो बेसिकली आई वुड से दैट कोलैबोरेटिवली सीक सॉल्यूशंस दैट अलाइन विद द प्रोजेक्ट गोल्स एंड टीम्स वेलबींग. सो टीम का जो वेलबींग है ना वो इम्पॉर्टेंट है. और अगर यहाँ पे मेंटर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, आई एम गोइंग टू मेक अ सेपरेट वीडियो ऑन द इम्पॉर्टेंस ऑफ मेंटर. सी, एक जैसे मैंने स्टार्ट वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि अगर हैकेथॉन जीतना है ना तो एक चीज़ नहीं है, राइट फ्रॉम प्रॉब्लम स्टेटमेंट टू टीम फॉर्मेशन टू टीम कोलैबोरेशन एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट द मेंटरशिप, ऑल दीज आर द क्रूशियल फैक्टर्स विच विल मेक यू विन and emerge as a winner. So basically, इस वीडियो का सबसे important aspect ये था कि अगर आपके टीम में conflicts है तो उसे resolve करो, keep your communication open, keep it transparent. At the end of the day, you should not take any of the arguments at home. Okay, you should resolve it openly and using a non-judgmental approach. So उसके बाद द लास्ट एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है ना कि छोटे छोटे अचीवमेंट्स को आपको सेलिब्रेट करना है. सी, एक्नॉलेज एवरी स्मॉल माइलस्टोन एंड कॉन्ट्रीब्यूशन टू मेंटेन द टीम मोटिवेशन कि आप आज ये खत्म हुआ ठीक है सेलिब्रेट. और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है पता है, एक पॉजिटिव री एनफोर्समेंट एनकरेजमेंट की फीडबैक दो, अप्रिसिएट करो. तो क्या होता है ना कि हर एक को अच्छा लगेगा कि अब मैंने कॉन्ट्रीब्यूट किया है. ठीक है, सबसे इम्पॉर्टेंट क्या ना, इस पूरे प्रोसेस को एक फन की तरह लो, एक एक्टिव लर्निंग एक एक्सपीरियंस. बिलीव मी गाइस, ये हैकेथॉन स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन का एक्सपीरियंस ना ये लाइफ लॉन्ग लर्निंग वाला एक्सपीरियंस होगा. तो हर एक चीज़ इसमें आप जो सीखोगे वो अलग ही होगी. इसे अंडर एस्टिमेट मत करो, इसे एक फन लर्निंग जर्नी की तरह लो. ओके, एंड सी, कंसिडर मोटिवेटिंग रिवॉर्ड सिस्टम विद इन योर टीम. So basically the final tip is to celebrate achievements, recognizing and rewarding team members for their contribution, and this can boost and morale the motivation. Okay, so guys, I think now you have got an idea that it's not only the problem statement, it's not only the novelty, but the foundational part is the team and the team collaboration. So in conclusion, I would say that the collaboration leads to success. So effective team collaboration is the key to success in hackathon. And I urge that na, ये टीम मैनेजमेंट, ये टीम डायनामिक्स जो है ना, आप सब लोग अभी से स्टार्ट करो, क्योंकि आपके टीम का जो बॉन्डिंग है ना वो वहाँ पे दिखना चाहिए. अगर बॉन्डिंग दिख जाता है ना इवैल्यूएटर्स को, तो यस, यू आर अ परफेक्ट टीम. सो बाय फॉलोइंग दिस टिप्स ना, यू कैन एनहांस योर टीम वर्क, इंक्रीज योर चांसेस ऑफ विनिंग. एंड आई वॉन्ट एवरी वन ना टू इम्बाइब दिस, बिकॉज कहीं ना कहीं ये आपको हेल्पफुल होगा ही होगा. सो गाइज, विद दिस, दिस इज अ रैप अप फॉर दिस वीडियो. आई होप वॉट आई वॉन्टेड टू कन्वे रिलेटेड टू द टीम फॉर्मेशन, डाइवर्स टीम कैसे आपको फॉर्म करनी है, या फिर डाइवर्स टीम आपके टीम मेंबर्स में होगा, बस उसको हाईलाइट करके उस तरीके से आपको टास्क डेलीगेट करने, और जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स आपकी टीम में आते हैं उसको आपको इफेक्टिवली कंस्ट्रक्टिव फीडबैक से रिजॉल्व करना है. तो विद दिस आई साइन ऑफ एंड कीप हैकिंग, कीप लर्निंग. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, एनी क्वेरीज, फील फ्री टू कमेंट और मेल टू द क्रिस्प टॉक्स एट gmail.com. थैंक यू गाइज फॉर योर पेशेंट लिसनिंग. एंड वन मोर थिंग, इफ यू हैवंट सब्सक्राइब्ड येट, प्लीज डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई वीडियोज. थैंक यू.